अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक बार हज़रत गौसियतुन दस्तगीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इबादत में मशगूल थे। अचानक आसमान से तेज रोशनी नजर आई और एक आवाज़ आई, हे अब्दुल कादिर, अब तुम पर नमाज और रोज़े की पाबंदी ख़त्म कर दी गई है। अब तुम्हें इबादत की ज़रूरत नहीं। यह सुनकर बहुत से लोग भूखे नहीं पड़ सकते थे, लेकिन बुरश पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फ़ौरन कहा, दूर हो ए शैतान, अल्लाह कभी अपने बंदों को इबादत से आज़ाद नहीं करता। जैसे ही आपने ये कहा, वह रोशनी गायब हो गई और आवाज़ बंद हो गई। दरअसल लोग शैतान का धोखा था, जिसे आपने अपने इल्म और तौकीद से पहचान लिया। आपने फरमाया, जो अल्लाह का सच्चा बंदा है, उसे शैतान लाख धोखा देना चाहे, मगर वह कभी उसके जाल में नहीं फंसता। यह वाक़या सुनकर लोग और भी मुतासिर हुए और आपका मुकाम समझ गए।